ये देखो, सिर्फ 12 वोल्ट बैटरी से रियल पुलिस सायरन साउंड बनाऊंगा। इस सर्किट में सिर्फ 2 ट्रांजिस्टर, कैपेसिटर, रजिस्टर और स्पीकर लगा हुआ है और मैजिक शुरू। जब मैं पुश बटन को प्रेस करूंगा साउंड ऑटोमेटिक लो टू हाई और बटन को रिलीज करते ही साउंड हाई टू लो हो जाएगा। बिल्कुल पुलिस वाली। सुनो ध्यान से, असली पुलिस आ गई। इस प्रोजेक्ट की फुल वीडियो चैनल पर है, लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूले।